प्रकृति में आपका स्वागत है। आज से लगभग 5000 वर्ष पूर्व इस ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई थी। प्रकृति की उत्पत्ति का मुख्य उद्देश्य केवल सेवाओं को उपलब्ध कराना है, कभी भोजन आपूर्ति के रूप में तो कभी संरक्षण स्वरूप। सभी की समृद्धि और निरंतर प्रगति ही प्रकृति की मूल जिम्मेदारी है। सूर्य, चंद्रमा, पर्वत, बारिश, नदियां, झरने, समुद्र, वायु आदि प्रकृति के अभिन्न अंग है। जीवन का आधार भी प्रकृति की महत्वपूर्ण कार्यप्रणाली का एक अहम हिस्सा है। जी यानी प्राण और वन यानी प्रकृति। पेड़ पौधे, वनस्पति, जीव जंतु, कीड़े, मनुष्य आदि सभी जीवन प्रकृति के महत्वपूर्ण अंग है, जो इस पर्यावरण में अपनी क्षमता और कार्यों के माध्यम से पारिस्थितिक श्रृंखला यानी इकोलॉजिकल चेन का संचालन करते हैं। जैसे प्रकृति संसार में सभी तंत्रों को संवारे रखती है, जीवन को आसान और अनुकूल बनाती है, ठीक उसी तरह सभी अभिन्न अंग मिलकर एक अच्छे और अनुकूल प्रकृति का निर्माण करते हैं। प्राणियों में श्रेष्ठ मनुष्य होते हैं, जो इस प्राकृतिक तंत्र को सबसे ज्यादा प्रभावित करते हैं। मनुष्य की असीम क्षमता इस प्रकृति को अनुकूल बनाती है, साथ ही अपने आने वाले भविष्य को भी एक बेमिसाल प्रकृति का उपहार उपलब्ध कराते हैं। जरूरतों को पूरा करना जरूरी है, सपनों को साकार करना भी जरूरी है, निरंतर विकास की ओर बढ़ते रहना भी जरूरी है। लेकिन अगर विकास प्रकृति और मनुष्य दोनों के भरण पोषण से समांतर होता है, तो जिंदगी के असीम लाभ को प्राप्त किया जा सकता है। ऐसे ही विचारधाराओं से, इसी विश्वास, इसी सोच को अपना आधार बनाकर प्रकृति और मानवता के संबंध को सर्वप्रथम, सर्वव्यापी, सर्वश्रेष्ठ मानकर फैमिली एन ने अपना वर्चस्व स्थापित किया है, जो न सिर्फ प्रकृति को संतुलित रखने में मदद करेंगी, बल्कि संपूर्ण मानव जगत को एक प्रगतिशील भविष्य बनाने की ओर प्रेरित भी करेंगी। फैमिली एन एक मल्टी यूटिलिटी पोर्टल है, जो आज के आवाम की अपनी खुद की एक आवाज है, जो हाई-फाई टेक अर्थात साइंटिफिक हाई फिट टेक्नोलॉजी पर आधारित और विकसित की गई है। यहाँ आप कभी भी कहीं भी बस एक क्लिक पर लाभान्वित होंगे। फ्लाइट, होटल, बस, रिचार्जेस, बिल पेमेंट्स, एफिलिएट शॉपिंग, क्वालिटी एंड न्यूट्रिशियस फूड एंड बेवरेजेस, हर्बल कॉस्मेटिक्स, मनी ट्रांसफर, ब्यूटी एंड हेल्दी लिविंग टिप्स आदि न सिर्फ उचित मूल्य पे, साथ ही फैमिली एन आपको कमाई का एक उत्तम और उन्नत प्लेटफॉर्म भी देंगी। फैमिली एन का एक ही मूलाधार है, कल्चर ऑफ बीइंग नेचर यानी प्रकृति की संस्कृति, जो सभी के उज्जवल भविष्य के सर्वोत्तम ऊर्जा का स्रोत है। आइए मिलकर विकास की एक नई परिभाषा का सृजन करें, जहां हम हमारी इनकम, हमारी जरूरतें, हमारा विकास सब कुछ प्रकृति की संस्कृति के साथ पूरा किया जा सके, साथ ही एक समृद्ध और संपन्न जीवन की परिभाषा को कायम कर सके। Let's be family and contribute yourself in a culture of being nature.